हाँ बोलो, नाम क्या है? कमलेश। ओके, क्या तकलीफ थी कमलेश पहले? मेरे खांसी बहुत थी अब 1-2 महीने से। हाँ। अभी थोड़ा अच्छा हो रहा है ये होम्योपैथिक चालू होने के बाद। ओके ओके, 2 महीने से खांसी थी। हाँ ओके, एडमिट भी किया था ना? हाँ 2 बार एडमिट किया था। अभी कैसा लग रहा है? अभी अच्छा फील हो रहा है। ओके, अभी पहले नींद होती थी पहले खांसी की वजह से? नहीं, पहले नींद नहीं होती थी, अभी बहुत अच्छा नींद हो रहा है। नींद हो रहा है, बहुत अच्छा। अभी पहले से हल्का लग रहा है? हाँ। ओके ओके, ठीक है। बाकी कोई दवाई नहीं चल रही है ना बाहर की? नहीं। ओके ओके। पहले स्प्रे वगैरह सब दिया था ना कुछ तुम्हें हाँ। यूज़ करने के लिए? पंप वगैरह यूज़ करते थे? हाँ। अभी नहीं ना कुछ? अभी नहीं। ओके ओके, ठीक है ठीक है। अभी कुछ बुखार वगैरह? नहीं। नहीं, ओके ठीक है। खाना वगैरह जा रहा है अच्छे से? हाँ। ठीक है ठीक है।